स्वस्थ भैंस की पहचान कैसे करें? अगर भैंस के आगे के सभी दांत सीधे हों और घिस चुके हों तो उसकी आयु अधिक है। वहीं भैंस के सींग उम्र के हिसाब से अधिक गोल हो जाते हैं। आप इन चीज़ों को देखकर भैंस की नस्ल की पहचान कर सकते हैं। भैंस की सेहत को देखकर भी उसकी उम्र का अंदाज़ा लगाया जा सकता है।